हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है एक और नए और मजेदार वीडियो में। आज का वीडियो में ब्लूटूथ बॉक्स लेकर आया हूँ जो कि आप लोग कहीं पर ट्रैवलिंग या ट्रिप या पिकनिक पर बजाया होगा, मगर मैं इसको नॉर्मल तरीका से नहीं बजाऊंगा। इसको पानी के अंदर बजाने वाला हूँ। तो क्या पानी के अंदर भी ये बजने में कामयाब होगा या नहीं? तो चलो इसी को टेस्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। और यहाँ पर है गाइस ब्लूटूथ बॉक्स। चलो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। अभी इसको मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ और यहाँ पर है ब्लूटूथ बॉक्स और देख सकते हो ब्लूटूथ बॉक्स। चलो अब इसको स्टार्ट करते हैं। Welcome to MC Music World. Bluetooth mode. तो गाइस अभी ये फिलहाल बजने के लिए बिल्कुल रेडी है और अभी मैं इसको मेमोरी के मदद से बजाने वाला हूँ। इसके अंदर मेमोरी डालकर बजाने वाला हूँ। देख सकते हो इसके अंदर ऐसे मेमोरी डाल चुका हूँ। Play by TF card. तो गाइस देख सकते हो ब्लूटूथ बॉक्स बजना स्टार्ट हो चुका है और अभी इसका साउंड में फुल करने वाला हूँ। देखा तो खुली आंखों से सपने जाग जाग के रातों को जोड़ जोड़ के किस्मत की लकीरें बनाता हाथों को। तो गाइस अब मैं इसको पानी के अंदर बजाने वाला हूँ। ये नॉर्मल तरह से सुनिए इसका साउंड। वक्त बुरा जो बदल दिया और बदल दिया हालातों को, छुपा के रखा मैंने हर गम अपना और सारे जज्बात। तो मैंने इसको ऑफ कर दिया है। चलो अब इसको पानी के अंदर बजाते हैं। क्या ये बजने में कामयाब होगा या नहीं? मगर गाइस इसको पानी के अंदर डालने से पहले इसको वाटर प्रूफ करना पड़ेगा, वरना खराब हो सकता है। तो चलो इसको वाटर प्रूफ करते हैं और इसके लिए मैं इसको इस प्लास्टिक के अंदर डालने वाला हूँ। और इस रबर बैंड की मदद से इसको बांध रहा हूँ बहुत अच्छे से। तो गाइस आप लोग देख सकते हो अभी ये बिल्कुल वाटर प्रूफ हो चुका है। बिल्कुल पैक कर लिया मैंने इसको और देख सकते हो। और चलो फाइनली इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। और जब इसका साउंड आप सुनोगे जो नेगेटिव मेरी सोच करे मिट्टी में मिला दिया बातों को, मुझे किसी बात की फिक्र नहीं। इसका साउंड अभी भी अच्छे से आ रहा है। और अभी मैं इसको पानी के अंदर डालने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगा और उसके बाद इसमें और उसके बाद सबसे बड़े टैंकी के अंदर डालूंगा। तो चलो गाइस सुनिए बाहर का साउंड। भाई मेरा मेरे साथ तो जीरो से करी थी शुरुआत, तब स्ट्रीम करूं मैं लाखों को मेरे आसपास। तो गाइस अभी मैं इसको अंदर डाल रहा हूँ। गाइस देख सकते हो शुरुआत से चला मैं बनकर वन मैन। ये तैर रहा है इसलिए मैं इसको प्रेस करने वाला हूँ अंदर। तो गाइस सुन सकते हो। तो गाइस आप लोग देख सकते हो अभी यहाँ पर जो कि ब्लूटूथ बॉक्स बज रहा है अंदर और यहाँ से बाहर से थोड़ा थोड़ा सा साउंड सुन रहा है। और देख सकते हो इसका बेस थोड़ा थोड़ा आ रहा है। और अभी मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ। फिर से अंदर देख सकते हो अंदर अभी भी बज रहा है। दार्जिलिंग की पैदाइश और सिलीगुड़ी में पला बड़ा, लोग कहते तो छोटे घर का लड़का चुंबे के सपना बड़ा, दिन दुनिया रात चौकनी। तो गाइस अभी हमने इस छोटा सा इसके अंदर हमने टेस्ट कर लिया। अब इस बड़ा वाला बॉल के अंदर ट्राई करने वाले और म्यूजिक भी चेंज करने वाले। तो गाइस सुनिए बाहर का साउंड। और अभी मैं इसको अंदर डालने वाला हूँ और बाहर का साउंड ऐसा है और अभी इसको अंदर डाल रहा हूँ। तो कैसा साउंड आएगा देखिए। वैसे तो फिलहाल ये तैर रहा है और अभी मैं इसको दबाने वाला हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हो साउंड बहुत ही हद तक कम हो चुका है। ज़रा पास आइए और देखिए थोड़ा थोड़ा सा साउंड आ रहा है। और अभी मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ और फिर से अंदर डाल रहा हूँ। आप लोग सुन सकते हो इसका बेस थोड़ा थोड़ा आ रहा है। थोड़ा क्लोज जाइए। और अभी मैं फिलहाल इसको बाहर निकाल रहा हूँ।
गाइस फाइनली हमने इस छोटा वाला और बड़ा वाला में टेस्ट कर लिया है और इसका साउंड थोड़ा सा इसमें ज़्यादा आ रहा था और इसके बाद इसमें डाला, इसमें थोड़ा सा कम आ रहा है मगर साउंड बाहर सुनाई दे रहा है। तो गाइस अभी फ़िलहाल हम इस छोटे वाले नहीं बहुत बड़े वाले के अंदर डालने वाला है। तो क्या इसका साउंड बाहर सुन पाएगा या नहीं? तो चलो गाइस बहुत बड़े के अंदर डालने के लिए। तो गाइस अब मैं यहाँ पर पहुँच चुका हूँ और देख सकते हो यहाँ पर बहुत बड़ा पानी का पॉन्ड है जो कि कुआ है मछली का और अभी मैं इसके अंदर भी बजाने वाला हूँ। तो गाइस सुनिए अभी फिलहाल का साउंड। तो चलो इसको अंदर डालते हैं। गाइस देख सकते हो अभी यहाँ पर तैर रहा है ये तो बोट की तरह ही तैर रहा है और इसको हम अभी इसको प्रेस करना पड़ेगा। देख सकते हो। तो गाइस अभी ये रियल में साउंड बज रहा है और अभी मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ अंदर। तो सुनिए इसका साउंड। गाइस पानी बहुत ठंडे है। तो गाइस और मैं गाइस सुन सकते हो बाहर का साउंड और अभी मैं इसको अंदर डालने वाला हूँ। तो सुनिए गाइस बाहर का साउंड सुन सकते हो आप, बहुत शांत है, थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है और अभी बाहर। तो गाइस चलो अब इसको अंदर डालते हैं, बहुत अंदर। 1 2 3 गो। अब बहुत अंदर। तो गाइस और अभी फिलहाल ये बहुत अंदर है। क्या इसका साउंड आ रहा है आप लोगों को? गाइस और अभी ये अंदर मुझको फीलिंग हो रहा है थोड़ा थोड़ा सा दर्द जैसा इसका बेस और थोड़ा थोड़ा सा साउंड आ रहा है। गाइस सुनिए अंदर थोड़ा सा पास आइए। तो गाइस आप लोग इधर सुन सकते हो और अभी मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ। फिर से गाइस अभी मैं अंदर डालने वाला हूँ। सुनिए देखिए। तो गाइस अभी ये फिलहाल अभी अंदर जा रहा है। तो गाइस अब आपको कैसा लग रहा है? साउंड आ रहा है या नहीं? मुझको थोड़ा सा बेस का फीलिंग आ रहा है, मेरा हाथ पर दर्द हो रहा है। क्या आपको साउंड आ रहा है? गाइस बेस के वजह से यहाँ पर बबल्स जैसा आ रहा है। तो गाइस अभी मैं इसको बाहर पर निकालने वाला हूँ और सुनिए बाहर का। अब ये रियल में साउंड बज रहा है। फिर से अब मैं इसको अंदर डाल रहा हूँ। थोड़ा थोड़ा सा साउंड आ रहा है बाहर मगर ज़्यादा नहीं। और अभी इसको बाहर निकाल रहा हूँ। तो गाइस अब ये फिलहाल अंदर जाने वाला है। और अभी मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ। देखिए गाइस बिल्कुल वाटरप्रूफ। तो गाइस आप लोग सुन सकते हो इसका साउंड बिल्कुल चल रहा है अभी भी मगर इसको ढुकाने के बाद साउंड गायब होता है। तो गाइस आज का वीडियो आपको कैसा लगा? प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ऐसा ही मज़ेदार वीडियो चाहते हो तो प्लीज़ सपोर्ट माय चैनल। ओके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। Thank you for watching this video. Please like, comment and subscribe to my YouTube channel. Okay, bye bye.